बीच उपस्थित हूँ और जहाँ भगवान भरत ने 14 वर्षों तपस्या करी, मैं भरत भूमि से हूँ, भरत तपस्थली से हूँ, तो वहीं से 4 पंक्तियाँ उठाती हूँ, आप सभी का स्नेह मांगती हूँ। सुने कि जीत कर चित्त ही हार कर आ गए, सुनना भाई। जीत कर चित्त ही हार कर आ गए, लोभ अन्याय को मार कर आ गए, लोभ अन्याय को मार कर आ गए, ताज जिस शीश खातिर चुना तूने, ताज जिस शीश खातिर चुना तूने, वो चरण पादुका धार कर आ गए, वो चरण पादुका। वो चरण पादुका धार कर आ गए। रहीमन प्रीति सराही है, मिलत होत रंग दून, जो जर्दी हरती तजे तजे सफेदी चून। और मैं इस परंपरा का श्रृंगार लिखती हूँ, या मुझे पसंद है, या मैं यूं कहूँ कि अपनों के बीच में हूँ, अपने भाइयों के बीच में हूँ, अपने परिवार में हूँ, तो मैं इस परंपरा का मान रखते हुए पढ़ रही हूँ। सुने कि प्रेम पढ़ना तो प्राण पढ़ लेना, प्रेम पढ़ना तो प्राण पढ़ लेना, नैन अर्जुन के बाण पढ़ लेना, नैन अर्जुन के बाण पढ़ लेना, कि चुप्पियों में भी शोर पाओगे, चुप्पियों में भी शोर पाओगे, मेरे मन का पुराण पढ़ लेना, मेरे मन का जिंदाबाद बेटे। वाह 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 लेना, क्या बढ़िया मेरे मन का पुराण पढ़ लेना। देखिए, इस मंदिर प्रांगण में कैसी कविता पढ़ी जानी चाहिए। प्यार जब अनंत हो गया, रोम रोम संत हो गया, देवालय हो गया बदन और हृदय महंत हो गया। जरा एक बार तालियां उठाइए, क्या बढ़िया कविता हो रही है। रुचि बहुत अच्छे बेटे। कि घुप अंधेरे में रोशनी मांगे, घुप अंधेरे में रोशनी मांगे, जब भी मांगी तेरी खुशी मांगे, जब भी मांगे तेरी खुशी मांगे, जिंदगी भर का साथ कब मांगा, जिंदगी भर का साथ कब मांगा, साथ भर की जिंदगी मांगे, साथ भर की जिंदगी मांगे, साथ भर की। कविता की प्यास, मेरा छोटा भाई इतनी दूर से आया है, तो मैं देखिए धन्यवाद कविता देती की हूँ। क्या प्यास होती, कितनी दूर से आया वो बच्चा और किस श्रद्धा से फूल देकर गया है। एक बार जरा इस नौजवान के लिए भी जोरदार तालियां बजाइए। ये केवल आपकी धरती के ही संस्कार है। हाँ बिल्कुल। कभी कभी ऐसा होता है कि आत्मसम्मान पर प्रेम भारी पड़ जाता है। हालांकि इसके लिए मैं कहूंगी कि कभी भी प्रेम आत्मसम्मान पर भारी नहीं पड़ना चाहिए, और अगर ऐसा होता है तो हमको आत्मसम्मान चुनना चाहिए, ना कि प्रेम। पंक्तियां निवेदित हैं, सुने कि प्रश्न टूटा है हल नहीं टूटा। मेरे तमाम भाई हैं, छोटे भाई हैं, जो अभी कहूँ कि यंग एज में हैं, धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं, इश्क कर रहे हैं, उनको ऐसा लगता है कि अगर हम इधर उधर हैं या कहीं भटक जाते हैं या उनकी प्रेमिकाएं छूट जाती तो उनको लगता है उनको आत्महत्या कर लेनी चाहिए, मर जाना चाहिए, पर ऐसा नहीं है। दुख बहुत है दुनिया में। सुने कि प्रश्न टूटा है हल नहीं टूटा, बांध टूटा
है जल नहीं टूटा, प्रश्न टूटा है हल नहीं टूटा, बांध टूटा है जल नहीं टूटा, कि वो मेरा दिल भला क्या तोड़ेगा, वो मेरा दिल भला क्या तोड़ेगा, जिससे एक नारियल नहीं टूटा, जिससे एक वाह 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 वाह, जिससे एक नारियल नहीं टूटा। क्या बात है रुचि। और हम स्त्रियां दुखी कब होती हैं, जब हम उनको किसी को स्वतंत्र छोड़ देती हैं, फिर भी उसके बाद हमको धोखा मिलता है। सुने फिर से पढ़ो। हाँ क्या बढ़िया कि पढ़ा। प्रश्न टूटा है हल नहीं टूटा, प्रश्न टूटा है हल नहीं टूटा, बांध टूटा है जल नहीं टूटा, कि वो मेरा दिल भला क्या तोड़ेगा, जिससे एक नारियल नहीं टूटा, जिससे एक नारियल नहीं टूटा। और इसी श्रृंखला में कि कैद भंवरे का पर नहीं रखा, कहते हैं कि विश्वास करो पर आंखें बंद करके नहीं, हमेशा आंखें खोल के, कि कैद भंवरे का पर नहीं रखा, रेत का कोई घर नहीं रखा, कैद भंवरे का पर नहीं रखा, रेत का कोई घर नहीं रखा, कि सिर्फ इतना गुनाह था मेरा, सिर्फ इतना गुनाह था मेरा, उसके कदमों में सर नहीं रखा। वाह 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 वाह, क्या बात है रुचि। वाह वाह वाह, उसके कदमों में सर नहीं रखा। बहुत अच्छे। वाह वाह, उसके कदमों में सर नहीं रखा। ये मुकर्रर वाली नहीं है। मैं बताऊं कि मैं ये अभी शुद्ध गंगा जल है। एक बार और दे, ये तालियां बजाइए। वाह क्या बढ़िया सुना रही हो। कि कैद भंवरे, बहुत धन्यवाद। क्या बढ़िया। कि कैद भंवरे का पर नहीं रखा, रेत का कोई घर नहीं रखा, कि सिर्फ इतना गुनाह था मेरा, उसके कदमों में सर नहीं रखा, उसके कदमों में सर नहीं रखा। मैं अभिभूत हूँ कि मैं फिर से आपके बीच पढ़ रही हूँ और मेरे भाई मुझे सुन रहे हैं। आप सब दो ही बार बहुत है, क्योंकि अगली बार आप इंतजार करेंगे अगली बार के लिए तो ज्यादा अच्छा लगेगा। सुने कि इश्क नहीं था तब तक जिंदा दिल थे हम, इश्क नहीं था तब तक जिंदा दिल थे हम, फूलों की खुशबू होठों की लाली थे। इश्क नहीं था तब तक जिंदा दिल थे हम, फूलों की खुशबू होठों की लाली थे। सहरा सहरा कहने वाले क्या जाने, सहरा सहरा कहने वाले क्या जाने, हम भी पिछले सावन की हरियाली थे। सहरा सहरा कहने वाले हम भी पिछले सावन की हरियाली थे। कि मुक्ति का राग रागने वाले, मैं इतनी देर से आत्मसम्मान की बात कर रही हूँ, उसी श्रेणी में ये भी पंक्तियां सुने। कि मुक्ति का राग रागने वाले, बंद आँखों से जागने वाले, बंद आँखों से जागने वाले,
कि मुक्ति का राग रागने वाले, बंद आंखों से जागने वाले, कि अप्सराएं तुम्हें मुबारक हो, अप्सराएं तुम्हें मुबारक हो। हम हैं बैकुंठ त्यागने वाले, हम हैं बैकुंठ, बहुत अच्छा। अप्सराएं तुमको, हम हैं बैकुंठ त्यागने वाले। कि जी मैं सोच रही हूँ कि एक गीत सुनाऊं तुमको थोड़ा थोड़ा। शिकायत भी तेरी, मेरे लिए जो सबसे बड़ी बात है, आज आप मंच पर हैं तो मैं वैसे ही नर्वस हो जाती हूँ। मुझे लगता है कि ये ध्यान से सुन रहे हैं मुझे, तो इसलिए मुझे सच बताऊं कि मैं फ्री होके नहीं पढ़ पाती। फिर मैं सोचने लगती हूँ दादा सुन रहे हैं तो निकालेंगे कुछ ना कुछ गड़बड़। सुने सुने प्रेम के पयोधी में, प्रेम की पयोधी में पगे पगे से नैन, प्रेम की पयोधी में, आप ऐसे गीत सुनेंगे मुझे। प्रेम की पयोधी में पगे पगे से नैन, सबको ठग रहे हैं ठगे ठगे से नैन, सबको ठग रहे हैं ठगे। प्रेम की पयोधी में पगे पगे से नैन, सबको ठग रहे हैं ये ठगे ठगे से नैन, सबको ठग रहे हैं ये ठगे ठगे से नैन। प्रेम की पयोधी में पगे पगे से नैन, दिल पे रंगते जमाल फेंक के, दिल पे रंगते जमाल फेंक के, लड़ रहा है शस्त्र ढाल फेंक के, लड़ रहा है शस्त्र ढाल फेंक के, अंग अंग रंग के चला गया, जाने कौन सा गुलाल फेंक के, अंग अंग रंग के चला गया, जाने कौन सा गुलाल फेंक के। भाग से सने हुए, भाग से सने हुए लगे लगे सीने, भाग से सने हुए लगे लगे सीने, सबको ठग रहे हैं ठगे ठगे सीने। प्रेम की पयोधी में पगे पगे सीने। एक मुक्तक की फरमाई। भाई साहब कहाँ जा रहे हैं? हाँ जल्दी आना, फिर प्रियांशु को सुनवाऊंगा मैं। एक गीत है जो मुझे भी खुद से बहुत पसंद है, लेकिन मैंने आज कुछ नया प्रयोग किया आपके बीच। सुने एक मुखड़ा एक आ रहे हैं कि सपनों को देकर कल्पवास, सपनों को देकर कल्पवास तुम ले गए नैनों की उजास, सपनों को देकर कल्पवास तुम ले गए नैनों की उजास। नींदें उड़ी उड़ी सी हैं जो उड़ते हैं उजले कपास, नींदें उड़ी उड़ी सी हैं जो उड़ते हैं उजले कपास। छज्जे पर फेंक दिए हमने, हमने छज्जे पर फेंक दिए तेरी यादों के पैमाने भी, तुम गए तुम्हारे साथ गई वो मंद मंद मुस्काने भी, तुम गए तुम्हारे साथ गई वो मंद मंद मुस्काने भी। कि तुम इंद्र
इंद्रधनुष दोपहरी के। वाह जब तुम मेरी जिंदगी में थे तो कैसे थे, सुनो कि तुम इंद्रधनुष दोपहरी के मरुभूमि पर पड़ती फुहार। तुम इंद्रधनुष दोपहरी के मरुभूमि पर पड़ती फुहार। देहरी पर क्षितिज सरीखे तुम जितना चाहूं बस लो निहार। देहरी पर क्षितिज सरीखे तुम जितना चाहूं बस लो निहार। कि ये जीवन खर्च दिया तुम पे ये जीवन खर्च दिया। कुछ जाने कुछ अनजाने भी तुम गए, तुम्हारे साथ गई वो मंद मंद मुस्काने भी। तुम गए, तुम्हारे साथ गई वो मंद मंद मुस्काने भी। जोरदार तालियां बजाइए।